नमस्कार दोस्तों, ये क्यूर कपरॉक्स बीआर के नाम से एक खांसी सिरप है जो कि बहुत ही पावरफुल सिरप है। अगर कैसी भी खांसी हो, अगर शुरू हो रही है तो उसके लिए समझिए कि वरदान है। बहुत अच्छे फार्मूले से ये बना हुआ है, जैसे कि टर्ब्यूटालिन सल्फेट, ब्रोमहेक्सिन HCl एंड गुआफेंसिन सिरप है, जो कि बहुत ही कारगर साबित होगा आपके खांसी के लिए। थैंक यू।